हाँ मित्रों, आज मैं आपको होम्योपैथी का काढ़ा बनाना बता रहा हूँ। काढ़े आपने सुने होंगे, आयुर्वेद में सभी जड़ी बूटियों के काढ़े बनाए जाते हैं। यहाँ होम्योपैथी में जड़ी बूटियों की मदर टिंचर्स उपलब्ध है। वे उनका मूल सत्व है, उनसे अपन अगर काढ़ा बनाएंगे तो काढ़े की तरह काम करेंगे। वो सर्दी जुकाम खांसी बुखार और कोरोना प्रतिरोधक काढ़े की मैं आपको बता रहा हूँ। हम सबसे पहले तो एलियम सटाइवा जो मदर टिंचर के रूप में उपलब्ध है, उसे हिंदी में लहसुन बोलते हैं। तो लहसुन का जो अर्क है ये 30 ml लेंगे। ओसिमम सेंटकम नाम से जो काली तुलसी का मदर टिंचर है होम्योपैथी में, उसको हम 30 ml लेंगे। जस्टिसिया अथाडोडा यानी अड़ूसा का जो मदर टिंचर है वो हम 30 ml लेंगे। और जिंजीवर यानी अदरक का मदर टिंचर हम 30 ml लेंगे। इस प्रकार हमारे पास से 4 तरह के मदर टिंचर उपलब्ध हो गए और कुल मात्रा होगी 120 ml। सभी मदर टिंचर्स को मिलाकर कांच की शीशी में ढक्कन लगाकर रख देंगे। ये सर्दी जुकाम खांसी कोरोना होने पर अच्छा रोग प्रतिरोधक और इम्यूनी बूस्टर है। इसे हम 1 चम्मच आधा कप गर्म पानी में डालकर लेंगे तो ये इन रोगों में अवश्य ही काम करेगा। धन्यवाद।